दोस्तों, अगर आपका बाइक का ख़र्चा बहुत ज़्यादा है और आपका बाइक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है और पेट्रोल की मद में आपके बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं और बाइक की मेंटेनेंस के ऊपर भी बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए इसका एक मुस्तकिल हल लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको YJ फ्यूचर इलेक्ट्रिक बाइक का एक रिव्यू देने जा रहा हूँ। आपको दोस्तों ये तो पता है कि चाइना और इंडिया के अंदर 80 से 90% लोग इन इलेक्ट्रिक बाइक्स और इलेक्ट्रिक स्कूटर को इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनके कंट्री में ऑयल का इस्तेमाल बहुत हद तक कम हो चुका है। और दोस्तों, इस बाइक को इस्तेमाल करने का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। इसके अंदर बहुत सारे ऐसे ऐसे नए नए फीचर हैं जो आपको आम रेगुलर पेट्रोल बाइक के अंदर नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं यूनाइटेड शोरूम के ऊपर और इलेक्ट्रिक बाइक का रिव्यू करते हैं। तो चले आए दोस्तों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम हम्माद है और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजी टेक इन्फो। दोस्तों, आज की वीडियो हमारी इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में है। ये यूनाइटेड वालों की YJ फ्यूचर आज़ादी के नाम से इलेक्ट्रिक बाइक आई है। आज की वीडियो में हम इसका रिव्यू करेंगे और इसके अंदर कंपनी आपको क्या क्या स्पेक्स दे रही है, आपको क्या क्या फ़ीचर्स दे रही है, इसके अंदर कितने वाट की मोटर लगी हुई है और इसमें आपको क्या क्या एक्स्ट्रा किस्म के फ़ीचर्स मिल रहे हैं, ये तमाम बातें आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर आप दोस्तों इलेक्ट्रिक बाइक ख़रीदना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, तो इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो चलिए आए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका एक 360 रिव्यू करते हैं। अगर इस बाइक को दोस्तों फ्रंट वाली साइड से अगर आप देखते हैं तो आपको यहाँ पर एक बहुत खूबसूरत लुक प्रोवाइड करती है। ऊपर वाली साइड पे दोस्तों आपको लाइट्स वगैरह नज़र आती हैं, इसका हैंडल बार नज़र आता है। फ्रंट वाली साइड पर दोस्तों आपको इसकी ब्रांडिंग नज़र आती है। इसके बाद अगर आप इसकी हेडलाइट देखते हैं तो बहुत ही खूबसूरत एक क्रिस्टल टाइप की आपको हेडलाइट नज़र आती है, LED हेडलाइट है। और इसके नीचे दोस्तों आपको इसके इंडिकेटर भी नज़र आते हैं। और अगर आप इसके शॉक सामने से देखना चाहें तो फ्रंट वाली शॉक्स भी दोस्तों आपको दिखाई दे रहे हैं। आप इसके बाद इसका नीचे फेंडर नज़र आता है और उसके बाद आप इसका व्हील देख सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों अगर मैं इसके हैंडल बार के ऊपर नज़र दौड़ाऊँ तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको इसका डिस्प्ले नज़र आता है। डिस्प्ले भी मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। अगर आप इसकी राइट साइड वाली असम्बली देखते हैं तो यहाँ पर आपको स्विच वगैरह दिखाई देते हैं। सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों मैं आपको मुकम्मल गाइड करूँगा। यहाँ पर आपको असम्बलीज नज़र आ रही हैं, फ्रंट पर आपको लीवर नज़र आ रहा है, ब्रेक लीवर है। और इसके बाद अगर मैं लेफ़्ट साइड वाली असम्बली देखता हूँ तो यहाँ पर भी आपको दोस्तों स्विच वगैरह नज़र आ रहे हैं। सामने वाली साइड पर भी आपको लीवर नज़र आ रहा है, ये दोनों ब्रेक्स के लीवर हैं। और दोस्तों अगर सिटिंग पोस्टर वाली साइड पर आऊँ तो यहाँ पर एक बहुत ही कंफर्टेबल सीट आपको इस्तेमाल करने को मिलती है। बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, नरम सीट है, मैंने बैठ कर देखा है, मुझे तो बहुत मज़ा आया है। और इसके बाद अगर सीट वाली साइड पर नीचे वाली साइड पे दोस्तों अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ पर आपको इसकी चार्जिंग पोर्ट नज़र आती है। आप इसकी चार्जिंग पोर्ट देख सकते हैं, ये देखिए दोस्तों, ये इसकी चार्जिंग पोर्ट है। तो तमाम चीज़ों के बारे में दोस्तों मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। इसके बाद ये बैक साइड पर दोस्तों यहाँ पर आप अपने फुट जो हैं वो पैर यहाँ पर रखने की जगह है। और इसी साइड के ऊपर आपको यहाँ पर इसकी बैटरीज वगैरह देखने को मिलती हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अगर मैं इसके बैक वाली साइड पर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आपको इसकी बैक लाइट नज़र आएगी। बहुत ही खूबसूरत इसकी लाइट है। इसके साथ ही आपको इसके इंडिकेटर नज़र आएंगे और इसके नीचे आपको इसका रिफ्लेक्टर भी नज़र आ रहा है। उसके नीचे दोस्तों आपको नंबर प्लेट लगाने के लिए जगह मिल रही है। बैक फेंडर की बात करें तो यहाँ पर आपको दोस्तों प्लास्टिक का फेंडर इस्तेमाल करने को मिलता है, ये प्लास्टिक का फेंडर है। और इसके साथ ही दोस्तों अगर मैं इसकी बैक सस्पेंशन की बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त स्प्रिंग वाली सस्पेंशन मिलती है। और अगर मैं बैक टायर की बात करूँ जहाँ पर आपको BLDC मोटर मिलती है। दोस्तों तमाम चीज़ों के बारे में मैं आपको फर्दन सारी चीज़ें बताऊँगा, लेकिन ये 360 रिव्यू है तो इसके अंदर सिर्फ आपको मैं आर्जी तौर पर चीज़ के बारे में बता रहा हूँ। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सिटिंग पोस्टर के साथ आपको टेल भी मिलती है, आप इसके साथ टेक लगा सकते हैं। बहुत ही कंफर्टेबल और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ है।
तो दोस्तों अब हम इसके अपना पार्ट्स को वन बाय वन करके देखते हैं। सबसे पहले हम इसके डिस्प्ले की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने एक ब्लैक कलर में डिस्प्ले नज़र आते हैं। डिस्प्ले को दोस्तों अगर हम ऑन करें तो यहाँ पर नीचे वाली साइड से इसकी जो कीज़ हैं इसको पुश करेंगे, इसको घुमाएंगे तो ये इसका डिस्प्ले जो है ये ऑन हो जाएगा। अब ये पार्किंग के ऊपर है और यहाँ पर आपको ऊपर वाली साइड पर एक का मोड नज़र आ रहा है। इसके ऊपर दोस्तों बेसिकली 3 किस्म के मोड होते हैं, फर्स्ट मोड, सेकंड मोड, थर्ड मोड। फर्स्ट मोड के ऊपर दोस्तों अगर आप चला रहे हैं तो यहाँ पर ये मोड का बटन है, आप यहाँ से दोस्तों इसको चेंज करेंगे। ये फर्स्ट पे है, इसको सेकंड पे करेंगे तो दोस्तों ये सेकंड पर आ जाएगा, फिर इसको थर्ड पे करेंगे तो ये थर्ड पर आ जाएगा, ठीक है। और साथ ही दोस्तों जब आप इसको रेस देंगे तो साथ ही ये चलना शुरू हो जाएगा। और इसके साथ दोस्तों आप इसकी बैटरी के इंडिकेटर यहाँ पर देख सकते हैं। जो बैटरी जो है वो खर्च होती जाएगी तो साथ ये बैटरी यहाँ पर कम होती जाएगी। और साथ में आप बैटरी में कितने किलोमीटर चला रहे हैं ये आपको साथ में किलोमीटर में बताएगा भी। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक और नीचे राइट साइड की असेंबली को देखें तो आपको यहाँ पर 2-3 चीज़ें नज़र आती हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर ये आपको इसकी रेस नज़र आती है और इसके बाद आप यहाँ पर मोड्स का बटन नज़र आता है और इसके बाद आपको नीचे एक और बटन नज़र आता है। आर का मतलब जो है वो रिवर्स है और ड्राइव का मतलब जो है अगर ड्राइव पर कर देंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगी, चलना शुरू हो जाएगी। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक और बटन मिलता है, ये जो है हॉर्न का बटन है। अब दोस्तों इसके बाद दूसरी लेफ़्ट साइड वाली असेंबली की तरफ देखता हूँ तो यहाँ पर आपको हेडलाइट ऑन ऑफ का बटन भी मिलता है, ऊपर हाई एंड लो बीम का बटन मिल जाता है। और इसके बाद ये राइट एंड लेफ्ट इंडिकेटर का बटन है, इसके नीचे हॉर्न का बटन है। और फ्रंट साइड पर दोस्तों आपको जो लीवर मिल रहा है वो ब्रेक का लीवर है और इस साइड पर भी आपको ब्रेक का लीवर मिलता है। अब फ्रंट असेंबली में दोस्तों अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इसकी सस्पेंशन नज़र आती है। सस्पेंशन को दोस्तों अगर आप देखें बहुत ध्यान से तो इसकी सस्पेंशन बूट में कवर की गई है। दोस्तों यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉक्स इस्तेमाल करने को मिलते हैं। और अगर ब्रेकिंग की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की डिस्क ब्रेक इस्तेमाल करने को मिलती है। और दोस्तों यहाँ पर 10 इंच के आपको व्हील्स मिलते हैं, ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं। और यहाँ पर अगर फेंडर की बात करूँ तो आपको हार्ड प्लास्टिक में इसका फेंडर मिलता है। और इसी तरह दोस्तों अगर मैं इसके बैक टायर की तरफ आऊँ तो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर बैक टायर में आपको 1000 वाट की BLDC मोटर मिलती है। इसकी स्पीड दोस्तों यहाँ पर 50 से 60 किलोमीटर पर आवर की है और रेंज जो है वो 80 से 100 किलोमीटर तक है। और दोस्तों इसकी जो बैटरी है, बैटरी के हिसाब से 60 वाट की बैटरी है, 26 ओम एम्पेयर की इसकी बैटरी है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप बैक टायर की तरफ ज़रा ध्यान करें तो यहाँ पर आपको एक बहुत ही खूबसूरत टायर इस्तेमाल करने को मिलता है। BLDC मोटर दोस्तों आप देख सकते हैं, इसके टायर की प्लेसमेंट देख सकते हैं। चार्जिंग टाइम दोस्तों अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको 2 से 3 घंटे इसका चार्जिंग टाइम मिलता है। और जो सेलर हैं वो बता रहे हैं कि चार्जिंग जो है इसकी 1 से 1.5 यूनिट के अंदर हो जाती है। इस हिसाब से अगर मैं इसके पैसों का हिसाब किताब लगाऊं, खर्चे का हिसाब किताब लगाऊं तो ये राउंड अबाउट भी आपको 70 से 80 रुपये में पड़ जाता है एक चार्ज। और एक चार्ज के अंदर 80 से 100 किलोमीटर निकाल जाती है। और इसके अंदर दोस्तों एक और चीज़ भी है कि आप अपना लगेज वगैरह रखना चाहते हैं तो अगली वाली इस की से आप इस की को घुमाएंगे तो ये वाली जो सीट है ये ओपन हो जाती है और इसके नीचे आप अपना सामान वगैरह, चार्जर वगैरह रख सकते हैं। जी दोस्तों, कैसा लगा है आपको YJ फ्यूचर का आज़ादी इलेक्ट्रिक बाइक? मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब दोस्तों मैं आपको इसकी प्राइस के बारे में थोड़ा सा गाइड कर दूं। इस वक्त इसकी जो लेटेस्ट प्राइस चल रही है वो है 1,65,000 रुपये की। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके माइंड में इस इलेक्ट्रिक बाइक के मुतालिक YJ फ्यूचर की आज़ादी इलेक्ट्रिक बाइक के मुतालिक कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो दोस्तों मेरा कमेंट बॉक्स हाजिर है। इसके अलावा अगर आप बाइक को लेना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको यूनाइटेड वालों का मोबाइल नंबर मिल जाएगा, आप उस मोबाइल नंबर से उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रही होगी। अगर वीडियो से आपको फ़ायदा पहुंचा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें
और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल को सिलेक्ट कर लें। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। उस वक्त तक के लिए हाफिज़ हमाद को इजाज़त दे। अल्लाह पाक हम सब का आमीन नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।